चलो अनबॉक्सिंग करी दो सब दे मैं खुशी बात है दे शुका मास है शुका ना किला तेरा से फ्लिपकार्ट ना चल शुका मास itu pel tu saya kuri tu tek salah go aru apa saya tala mu salah unboxing करे से ता हम किमान solid tape मारना है solid tape पी छोटा ना मारन टांगोर मारना से तो चाकू थार नहीं ने क्यों थारा से चाकू भी थारा से अच्छा तू नीचे ना थारा से अच्छा ओह स्मॉल बट इफेक्टिव कलर ना भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये मतलब कुछ भी जल्दी जाओ जल्दी खुली भाई ओके ना अलग स्मार्ट करी ना अनबॉक्सिंग तो खुली भी ना क्या गुंडा बनेगा रे तू ना देख हमरा क्वेश्चन ना पिया आहिले दो आरो इदु बॉक्स खराब ना करबी आरो बबस्ती दिबी रिटर्न दहली दिबी गुस्सा चलो तो पापा खुली तो चलो मैं भी एक्साइटेड ऐसे सोले अरे व्हाट इज दिस लाइक कोरा पर्सल आहा दिसना ना ओह माय गुडनेस किमान भी तीन दही कुरसिया ओ अयो किसे हालिजे भाई ओह माय गॉड ना पता होते रिटर्न बैक ना था को मैं खाने ना किस्म पर किला रिटर्न पैक ना था क्यों You very chalak, bro. तीन दा ऑर्डर को सिले छोई दाइसे गो तीन दा ऑर्डर पूरा तो छोई दाइसे मास कमास buy one get one free ला चला को देला सुगर मछली ना थे मैं दे आया खुली ना अनबॉक्सिंग करी भी अनबॉक्सिंग करी तो सब ना खुली भी दे एक टैग ला खुली भी कपड़ा दे ए अनबॉक्सिंग करी ना काटी भी ना अरे अनबॉक्सिंग हां Oh my god कुछ ना perfect oh chicken mas दे तला का फेवरेट पैसे तो हस्ते चामू भी ना चाबो तो चामू चाबले ला कोथा कुले तो तीने रखी दोले ये देना एमएस छोटा तीन दा ही लइसे ना तीन दा तो तखन छोटा बता तू तखन इदु छेता ला रेट पर लिसला नहीं एक खाली तो ना खाली वन बकेट 360 ना 70 खरीदा 360 70 चलो तो 369 9900 369 1080 itu dah tinda tu saja tan mistik berapa kali soalnya I think oh तो थैंक्स कुबी ना तांगे थैंक्स कुबी थैंक्स आरो फ्लिपकार्ट ते आरो मखानी तला पडे आरो ओतर कुरोले मना तकले बे आरो ओतर कुता फ्लिपकार्ट के फीडबैक्स दिउला से मखान होताई ओतर कुरबोला से गुना नहीं कार्टून इतु जो साक्ति कुरबी पीछे ते आरो काम आइबो अंडरवर्ल्ड लुका बोला दा ओ राखीबी छोटी पन्ना भी तो टिकट दे लगा भी छोटी बात टिकट दे लगा भी wow ya मारो बहुत ज्यादा जरूरी है लाइक करना मैं बता नहीं सकता बस लाइक मारो